पाकिस्तान में बुधवार को भूकंप के झटके महसूस किए गए। भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर 5.8 थी, जिसकी पुष्टि नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी ने की। इस भूकंप का असर दिल्ली एनसीआर, चंडीगढ़ समेत आसपास के भी इलाकों में देखा गया। भूकंप का केंद्र पाकिस्तान बताया जा रहा है। पाकिस्तान के इस्लामाबाद और लाहौर में भी भूकंप के झटके से धरती हिलने की बात कही जा रही है। गनीमत यह रही कि भूकंप में किसी जानमाल के नुकसान की कोई खबर नहीं है। वहीं भूकंप के बाद लोग काफी डर गए और वो अपने घरों से बाहर निकल आए। सोशल मीडिया पर कई वीडियो वायरल हो रहे हैं। वहीं भूकंप के झटके उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा और जम्मू कश्मीर में भी महसूस किए गए। वहीं अफगानिस्तान में भी भूकंप के झटके महसूस किए जाने की खबर है। आपको बता दें कि 2 हफ्ते में ये दूसरी बार है जब दिल्ली एनसीआर में भूकंप से धरती हिली है। ब्यूरो रिपोर्ट, दस्तक टाइम्स।